अरे पिंकी बेटा जल्दी से बैठ जाओ। ठीक है पापा, मैं तो बैठी नहीं, आप कहाँ जा रहे हो? पापा आपका तो रोज का है, भी खाऊंगी सारा सामान आपका मैं। चलो चलो पिंकी बेटा तो सो गई, मैं चुपचाप निकल लेता हूँ। अरे पापा मैं कहीं नहीं सोई, चुपचाप सो जाओ। ये लो। हाँ ठीक है बेटा, अब जल्दी जल्दी से रील्स देखते देखते मुझे पहन लेता हूँ। अरे ये क्या कर रहे हो पापा, आपका दिमाग खराब हो गया क्या? ये लो, पता नहीं चलता पूरे दिन रील देखते रहते हो। अब फोन ही फोड़ दिया। आप मेरे लिए वीडियो को लाइक कर दो।